फरमान, आप देख रहे हो अर्श इन्फोटेक। मैं आपको बताने वाला हूँ, आपके लैपटॉप पहले से HDD लगा हुआ है तो हाउ टू इंस्टॉल SSD प्लस HDD, किस तरह आप अपने लैपटॉप में SSD लगा सकते हैं। अगर आपको जानना है तो इस वीडियो के शुरू से अंत तक बने रहिएगा। आपके लैपटॉप, जैसे आपका लैपटॉप 10 साल पुराना क्यों ना हो या नया लैपटॉप लेने की सोच रहे हो, तो इस वीडियो के शुरू से अंत तक बने रहिएगा। ये आपकी वीडियो बहुत काम आने वाली है। सबसे पहले अपन जाएंगे माई पीसी में। माई पीसी में अपना हार्ड डिस्क है, 3 ड्राइव बना हुआ है, एक DVD राइटर है। अपन इसमें SSD इंस्टॉल करेंगे तो अपन जो DVD राइटर हटा के SSD अपग्रेड करेंगे। वो कैसे चेक करेंगे, उसका थिकनेस कौन सा कितने mm की KD लगेगी, क्यों 2 टाइप से KD आती है, एक तो 9.5 mm आती है, एक 12.7 mm आती है। चलो अपन को इसको चेक करने के लिए अपने दिस पीसी के प्रॉपर्टीज में आना है। उसके बाद डिवाइस मैनेजर आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। डिवाइस मैनेजर ओपन करने के बाद DVD CD-ROM पे क्लिक करना है। पहले इसका नाम है, उसके बाद लास्ट इसका कंपनी का DVD राइटर का कंपनी का नाम यहाँ से कॉपी करेंगे। कॉपी करके अपन को गूगल क्रोम ओपन करना है। कितने mm की है ये mm का KD लगेगा, इसके अंदर देख लेते हैं। लगेगा 9.5 mm अल्ट्रा स्लिम KD मेरे पास है। आपको फाइंड करना है, ऐसे फाइंड करके अपने लैपटॉप में आप चेक कर सकते हो आपके लैपटॉप में कौन सा KD लगेगा। 9.5 mm का KD ले रखा है मैंने। जेब्रोनिक्स में 256 GB SSD ले रखा है। चलो अपन इंस्टॉल करते हैं इसमें। बस एक इसको ओपन करना है। एक इसको अपन ने निकाल लिया बाहर। निकालने के बाद अपन को ये DVD राइटर निकाल लिया अपन ने। ये अपन को लॉक हटाना पड़ेगा, क्यों अपन को KD पे लगाना पड़ेगा। DVD राइटर निकालने के बाद ये लॉक है, ये लॉक हटाना पड़ेगा। ये लॉक अब आराम से हटा सकते हो। लिनियो के लैपटॉप में इजी नहीं हटता, HP और डेल में इजी हट जाता है। ये लॉक है, 2 लगे हुए आते हैं। इनको जैसे ये वापस लगा दिया अपन ने, लॉक लग गया। ये खींचने से नहीं निकलेगा, ये एक तो निकल गया, दूसरा अपन को टाइप करके थोड़ा पुश करके निकालना है। ओके, ये अपने जेब्रोनिक्स में 2.5 SATA SSD है, ST26 जेब्रोनिक्स जो अपन यूज ले रहे हैं इसमें लैपटॉप में। उसके बाद अपन (9.5) KD यूज ले रहे हैं। 4 स्क्रू इसके साथ आए हैं। ये SSD है, ये KD है। इसमें अपन सेट कैसे करेंगे, ये हिस्सा ऊपर की तरफ होना चाहिए। ये लॉक लगे हुए हैं यहाँ, इस पर रखा, थोड़ा सा ये लग गई। यहाँ 4 स्क्रू सेट करना है अपन को। ये 4 स्क्रू सेट करने के बाद SSD अपना हिलेगा नहीं, परमानेंट सेट रहेगा KD में। 4 स्क्रू इसके साथ आए हैं, वो सेट कर रहे हैं अपन SSD में। SSD सेट करने के बाद 2 स्क्रू अपन ने लगा दिए। ये SSD अपना सेट होगा। जो हमने DVD राइटर से जो लॉक हटाया था वो इस पे सेट करेंगे। ये अपना KD DVD राइटर बन चुका है, जिसमें अपन ने SSD सेट किया है। अब इसमें अपन सेट करते हैं। सेट करने से पहले यहाँ लॉक आता है DVD राइटर के साथ, सबके साथ अलग अलग आता है। लिनियो, डेल, HP में अपन को सेट करना है। यहाँ रख के लॉक को प्रॉपर सेट करके स्क्रू अपन ने सेट कर दिया है इसमें। ये अपना रेडी है SSD लगा के।
जब हमको इसमें सेट किया, ये जो हमने सेट किया वो SATA SSD है। अगर आपके पास लैपटॉप अपर है, 6 जनरेशन से अपर है, उनमें अपने M2 और NVMe सेट होगा। मैं आपको ये भी ओपन करके चेक करवा देता हूँ M2 और NVMe में क्या डिफरेंस है और कैसे पता चलेगा आपके लैपटॉप में M2 डलेगा या NVMe डलेगा। ये अपने NVMe 256 GB SSD है जेब्रोनिक्स में। ये अपने जेब्रोनिक्स में M2 SSD है, ये 128 GB है, 256 GB अपने जेब्रोनिक्स में NVMe है। इनमें और इनमें डिफरेंस आपको दिख रहा होगा। इसमें 2 कट है, इसमें 1 कट है। M2 NVMe में ये डिफरेंस है। स्पीड में भी डिफरेंस है। ये वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो मेरे चैनल यूट्यूब चैनल अर्श इन्फोटेक को लाइक एंड सब्सक्राइब करना और वीडियो को बहुत लोगों के साथ शेयर करना, किसी की वीडियो काम आ सके। जय हिंद, जय भारत।